आ गया 5 लाख का पीसी बिल्ट। अरे भाई आज की डेट में टॉप नॉच परफॉर्मेंस निकाल के देंगे आपको। 5 लाख का पीसी बिल्ट आज डिस्कस करने वाला हूं आपके साथ, बताने वाला हूं कौन कौन से कंपोनेंट्स हम यूज करने वाले हैं, प्राइसिंग के साथ में भी आपको बताऊंगा, पूरा इनवॉइसिंग डिटेल शेयर करूंगा, ऑनलाइन खरीदना चाहिए या ऑफलाइन खरीदना चाहिए वो भी आपको बताऊंगा। सारी चीजें बिल्कुल डिटेल में डिस्कस करेंगे, किस तरीके से हमने बिल्ड किया ये 5 लाख का पीसी बिल्ट और क्या इसके अंदर हमारी परफॉर्मेंस निकल के आती है और क्या क्या प्राइसिंग इसकी रहती है, क्या क्या स्पेसिफिकेशन है, सारी चीजें डिटेल में डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। हे गाइस, मैं हूं विवेक, फाउंडर ऑफ फिनटेक्स प्रो एडवाइजरी एलएलपी एंड स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल स्किल विद विवेक अवस्थी में। सो गाइस चलिए सबसे पहले आपको कंपोनेंट्स दिखाता हूं, एक एक कंपोनेंट कौन कौन से हमने इस पीसी बिल्ड के अंदर यूज किए हैं। सबसे पहला कंपोनेंट है जो हमारी सारे कंपोनेंट्स को संभाल के रखने वाला है, हमारा कैबिनेट। और ये कैबिनेट ना एक नॉर्मल कैबिनेट से डबल साइज का है। इसको 2 लोग चाहिए होते हैं कैरी करने के लिए, इतना हैवी पीसी है। यहाँ पे आप देखेंगे साइड में आपको दिखेगा, यहाँ से भी पूरा ग्लास है, यहां से भी ग्लास है, ऊपर से भी ग्लास है और सामने से आपको दिख रहा होगा सामने से भी ग्लास है। पीछे की साइड का जो पैनल है वहां पर ग्लास नहीं है। टोटल फैन की बात करूं 10 से ऊपर इसके अंदर हमने फैन यूज किए हैं और इसमें साइड में भी यहां पर फैन है। जब ये पूरा ऑन होगा ना तब आपको दिखाऊंगा कि क्या चमकेगा भाई। और बहुत हैवी वेट है भाई, बहुत हैवी वेट। और इतने बड़े कैबिनेट का जो रीजन है वो बस एक रीजन था कि जो हमारा ग्राफिक कार्ड है वो आपको लास्ट में बताऊंगा ग्राफिक कार्ड कितने का पड़ा, कौन सा ग्राफिक कार्ड हमने यूज़ किया, वैसे मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था। सो वो इतना बड़ा ग्राफिक कार्ड है कि उसके लिए हमको एक भारी भरकम कैबिनेट तो चाहिए ही चाहिए था। अब अगर मैं आपके सामने इसकी प्राइसिंग की बात करूं तो ये हमने बेसिकली मॉडल जो हमारा वो बता देता हूँ। कोर्सेर का हमारा है, कोर्सेर का ICUE 5000X जो है, और ये हमको पड़ा है 16,500 का इंक्लूसिव ऑफ GST। जो भी प्राइसिंग में बताऊंगा वो 18% GST इंक्लूसिव करके रहेंगे आपके। कैबिनेट के बाद बारी आती है हमारे मॉनिटर की, और ये आपको मॉनिटर कम और एक टीवी ज़्यादा लग रहा होगा। 32 इंचेस का 4K मॉनिटर और 144 हर्ट्ज की रिफ्रेशिंग रेट के साथ हमने बाई किया है। गेमिंग मॉनिटर है ये, 4K रिजोल्यूशन हमको ये देगा। ये मॉनिटर जो है ना वन ऑफ द बेस्ट मॉनिटर है। इसकी प्राइसिंग अगर आपको बताऊं और मॉडल नंबर अगर आपको बताऊं, BenQ का ये मॉनिटर है, 32 इंचेस 4K है। और इसका मॉडल नंबर अगर मैं आपको बताऊं, दिस इज द मॉनिटर BenQ 4K, मॉडल नंबर है EX3210U एंड इसकी प्राइसिंग है 76,865। तो अप्रॉक्स 77,000 जो है वो इसकी कॉस्ट ले सकते हैं। 77,000 का हमको ये मॉनिटर पड़ा है। सो कैबिनेट और मॉनिटर के बाद हमारा आता है प्रोसेसर। इंटेल i9 का 13th जनरेशन टॉप ऑफ द लाइन प्रोसेसर हम यूज करने वाले हैं। और अनलॉक इसकी अगर आप स्पेसिफिकेशन चेक करोगे ना बावले रह जाओगे। मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसकी स्पेसिफिकेशन, देखिएगा। जो अपडेटेड मॉडल है ना 1000K, इसका मैं आपको एग्जैक्ट मॉडल बताता हूँ। इंटेल i9 13900K जो है इसका एग्जैक्ट मॉडल नंबर है। और अगर इसकी प्राइसिंग की बात करें तो ये आपको पूरा अप्रॉक्स 55,000 का हमको पड़ा है। ये कहाँ से हमने बाई किया, नेहरू प्लेस से बाई किया है, कौन सी शॉप है उसका मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, लास्ट में बता भी दूंगा, वहां पे जाकर के आप चेक कर सकते हो। प्रोसेसर के बाद हमारा आ जाता है मदरबोर्ड। मदरबोर्ड हमने जो है वो यूज किया है आसूस का टफ गेमिंग मदरबोर्ड, मॉडल नंबर है Z790 प्लस वाईफाई। बहुत ही तगड़ा गेमिंग मदरबोर्ड है, वाईफाई के साथ में आता है ये मदरबोर्ड। बहुत ही तगड़ी परफॉर्मेंस आपको निकाल कर दे देता है ये वाला मदरबोर्ड। बाकी स्पेसिफिकेशन आपको देखना है, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा। इसकी अगर प्राइसिंग की बात करें तो ये जो हमारा आसूस का टफ गेमिंग Z790 प्लस वाईफाई का जो मदरबोर्ड पड़ रहा है वो 30,500 30,500 रुपए का हमको ये मदरबोर्ड पड़ा है। मदरबोर्ड के बाद बारी आती है SSD की। 2 SSD हमने यूज किए, एक 1 TB की और एक 2 TB की। 1 TB में हम विंडो डालेंगे और 2 TB हमारी स्टोरेज के लिए हम यूज करने वाले। वैसे तो ये मोर देन सफिशिएंट है, बट फ्यूचर ध्यान रखते हुए हमने ये लिया है। और इसकी प्राइसिंग अगर मैं आपको बताऊं, सो प्राइसिंग की बात करें, जो 1 TB वाली हमारी ये SSD है, 1 TB की SSD आपको पड़ेगी 6500 अप्रॉक्स आप ले सकते हो।
और जो 2 TB की है वो हमको पड़ी है 12,300 के आसपास। तो 2 TB की हमको थोड़ी सी कंपैरेटिवली सस्ती पड़ गई। SSD के बाद बारी आती है रैम की। रैम हम यूज़ करने वाले हैं किंगस्टन की 8GB रैम है ये, और 32 GB की 2 स्टिक्स हम यूज़ करने वाले हैं। एक स्टिक हमको पड़ी है किंगस्टन की रैम की, और DDR5 रैम है, बहुत ही फाड़ू परफॉर्मेंस लेके आने वाली है हमारे लिए। और एक स्टिक हमको ये पड़ी है 32 GB की 11,000 अप्रॉक्स आप ले सकते हो। तो 2 स्टिक हमने ली हैं, तो 22,000 की हमको 64 GB रैम 22,000 की हमको यहाँ पर पड़ी है। 2 स्टिक हमने 32 GB की यहाँ पर यूज़ की है। नेक्स्ट हमारा कंपोनेंट आता है SMPS। 1000 वॉट तो एटलीस्ट आपको चाहिए इतने तगड़े कंपोनेंट चलाने के लिए। और हमारा सबसे बड़ा कंपोनेंट प्रोसेसर, GPU तो अभी रहता ही है, ग्राफिक कार्ड अभी रहता है, तगड़ा ग्राफिक कार्ड है भाई साहब, मजा आएगा आपको। 1000 वॉट की पावर सप्लाई हमने यूज़ की है। अच्छा, कॉर्सेयर की है ये, और इसमें मैंने एक चीज़ का और ध्यान रखा है कि थोड़ा सा जो नॉइस होती है ना, फ़ैन की नॉइस, वो भी इसमें बिल्कुल मिनिमम नॉइस आएगी, क्योंकि हम स्टूडियो में इसको यूज़ करने वाले हैं। सो PC अगर चल भी रहा है तो उससे ज़्यादा नॉइस ना प्रोड्यूस हो, इसलिए हमने जो भी, चाहे हमारा SMPS है, जो भी हमने फ़ैन इंस्टॉल किए हैं, अभी आपको बताऊँ कौन से फ़ैन हमने इंस्टॉल किए हैं, उन सभी में आपको जो नॉइस मिलेगी बिल्कुल ही नॉइस लो लेवल की मिलेगी। यस, SMPS जो है वो कॉर्सेयर का है। RM1000E 1000 वॉट की पावर सप्लाई आपकी यहाँ पे मैनेज करता है, और इसकी प्राइसिंग जो हमको पड़ी है वो 16,000 आप ले लो अप्रॉक्स 16,000 रुपये की हमको ये SMPS पड़ा है। SMPS के बाद बारी आती है लिक्विड कूलर की। लिक्विड कूलर की अगर आपको बताऊं, सो ये लिक्विड कूलर हमने जो लिया है, लिक्विड कूलर हमारा कॉर्सेयर का है H150 RGB लिक्विड कूलर है ये हमारा। और इसकी प्राइसिंग अगर आपको बताऊं तो प्राइसिंग हमको पड़ी है लगभग 10,000 रुपये का आपको जो है ये लिक्विड कूलर पड़ेगा, और RGB है ये, तो आपको PC में भी दिखाऊंगा मैं सिस्टम में किस तरीके से यूज़ होगा। 10,000 का हमको ये पड़ा है कॉर्सेयर का। नेक्स्ट है हमारा कीबोर्ड। कीचॉन का K4 कीबोर्ड हम यूज़ कर रहे हो। कीचॉन क्यों? बिकॉज ये वायरलेस है, सेकेंड ये मैकेनिकल है। प्राइसिंग 10,000 का आपको ये कीबोर्ड पड़ेगा, बट जब आप इसको यूज़ करोगे ना भाई साहब, मैं वैसे ऑलरेडी इस कीबोर्ड को यूज़ कर रहा था अपने पुराने सिस्टम में, नए सिस्टम के लिए भी मैं इसी को यूज़ करने वाला हूँ। K4 कीचॉन का K4 है, और जो आवाज़ आती है कॉम्पैक्ट रहता है ये। इसमें आपको 96% दिख रहा होगा। सो दिस इज 96% का रीज़न ये है कि इसमें कुछ बटन मिसिंग रहते हैं। 4%, मतलब 4% आप ले सकते हो बटन, 2-3 बटन मिसिंग रहेंगे। प्रिंट स्क्रीन का बटन आपको ये नहीं मिलेगा, अगर आप यूज़ करते हो तो ध्यान रखिएगा। इसके अलावा सारे बटन मिलते हैं। कीचॉन की K4 सीरीज है। माउस की अगर बात करें, लॉजिटेक का G304, वैसे गेमिंग माउस है, बट इसका डिज़ाइन जो अगर आप देख भी रहे होगे, आपको डिज़ाइन इसका दिख रहा होगा, बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है। तो अगर आप ऑफिस पर्पस के लिए भी यूज़ करना चाहते हो, प्रोडक्टिविटी के लिए वन ऑफ द बेस्ट माउस है, और मैं इसको भी ऑलरेडी यूज़ कर रहा था। प्राइस इसका है 3,000 रुपये अप्रॉक्स। इसमें एक वाइट वाला मॉडल भी आता है, 200-300 रुपये, वो महंगा होता है। आप ये ऑनलाइन भी देख सकते हो, और ऑफलाइन लेना वहाँ से भी आप ले सकते हो। सो दिस इज द माउस विच वी आर गोइंग टू यूज इन अवर 5 लाख PC बिल्ड। हाँ जी गाइज, बारी आ गई है हमारे सबसे लास्ट कंपोनेंट की, और सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट की, ग्राफिक कार्ड। बहुत ही तगड़ा, बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार ग्राफिक कार्ड यूज़ करने वाले हैं हम। GeForce RTX 4090 लेटेस्ट, अपडेटेड और तबाही मचाने वाला ग्राफिक कार्ड है। मतलब सारी गेमों की ना फाड़ के रख देने वाला ग्राफिक कार्ड है। आप गेम लेकर के आओ तगड़ी से तगड़ी, और उसकी ऐसी तैसी ना करें। अगर ये ग्राफिक कार्ड आपको खेलना आना चाहिए भाई, वो कंडीशन आपकी हमेशा रहेगी, बट आपको टॉप नॉच परफॉर्मेंस निकाल करके देगा। ऑरस की ब्रांडिंग के साथ आता है ये आपको पड़ेगा 1,80,000 रुपये का। नेट पे देखोगे आपको हो सकता है 2 लाख से ऊपर ही मिले, बट जो ऑफलाइन हमने बाई किया है 1,80,000 इंक्लूडिंग GST। बातें बहुत हो गई बीस्ट के बारे में, प्राइसिंग आपने जान ली बीस्ट की, अब बीस्ट की परफॉर्मेंस का वक्त है। सबसे पहले एक लुक देखिए PC की, क्या लुक आती है, उसके बाद बेंचमार्क टेस्ट करेंगे, गेमिंग टेस्ट करेंगे, प्रोडक्टिविटी टेस्ट करेंगे। चलिए चलते हैं सीधा सिस्टम पर।
हाँ जी गाइस, सो वीडियो इज अबाउट टू एक्सपोर्ट। 5 सेकंड में वीडियो एक्सपोर्ट हो जाएगी। टाइम अभी बताता हूँ। पहले देखो, यूजेज 71% मेमोरी, 64 GB की रैम है, जिसमें से अपनी 35 GB यूज हो रही है यहाँ पर एनकोडर में। जीपीयू आप देखोगे 23%, 26%। जीपीयू ज़्यादा यूज़ नहीं हो रहा है, जीपीयू बंद हो गया है। आई गेस एक्सपोर्ट ऑलमोस्ट डन हो चुका है। हाँ, जीपीयू यूजेज खत्म हो चुका है, मेमोरी यूजेज भी लो आ जाएगा। बट 64 GB की स्टिक है हमारे पास, 35 GB फकिंग यहाँ पर यूज़ हो रही है। क्यों हो रही है? 4K 60 FPS, समझते हो आप? फाइनल वीडियो कितने जीबी की होगी अभी दिखाता हूँ। और ये टोटल वीडियो 30 मिनट्स की वीडियो थी, और इसको अपने को अप्रॉक्स आप लेके चलो 25 से 30 मिनट लगे हैं एक्सपोर्ट होने में। सो डन। चलिए इसको क्लोज करते हैं। आपको फाइल साइज दिखाता हूँ सबसे पहले कि फाइल साइज क्या है। प्रॉपर्टी में जाके भाई साहब 28 GB की फाइल बनी है। ये 30 मिनट की वीडियो हमारी वैसे यूट्यूब पर जाएगी अभी। इसका यूट्यूब का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, अगर आप चेक करना चाहते हो, सैंपल देखना चाहते हो, सैंपल दिखा देता हूँ। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं विवेक फ्रॉम फिनटेक्स प्रो, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड टैक्सेशन की। आजकल आपने देखा होगा शेयर मार्केट के साथ में जो एक चीज ट्रेंडिंग पे चल रही है वो है क्रिप्टो करेंसी। सैंपल आप वहां पे देख लेना, यूट्यूब चैनल मैं लिंक दे दूंगा इस वीडियो का, वहां से आप सैंपल को चेक कर लेना। 4K 60 FPS, धमाकेदार, मजा आ गया।